हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि यूपीपीसीएल ऑफिस असिस्टेंट ग्रेड 3 2018 जो एग्ज़ाम हुआ था इसका रिजल्ट कब आने वाला है। तो दोस्तों हमें से अधिकतर लोगों ने जिनने भी ये एग्ज़ाम दिया था उनके मन में ये इस बात के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुकता है कि आखिर इसका रिजल्ट कब आएगा। तो दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ, सबसे पहले तो आपको इसकी टाइपिंग होगी तो उसकी आप प्रैक्टिस करते रहें। ये ज़रूरी नहीं है कि मतलब किसके कितने नंबर आ रहे हैं, आप इसकी टाइपिंग करते रहें, क्योंकि जो यूपीपीसीएल ने कहा है कि 3 गुना बच्चे बुलाएगा तो हो सकता है वो 5 गुना भी बुला ले। और तो दोस्तों जब रिजल्ट आ जाएगा तो उसके बाद आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाएगा कि आप उस समय में टाइपिंग की प्रिपरेशन कर पाएँ। तो दोस्तों आप लगातार टाइपिंग की प्रिपरेशन करते रहें, चाहे भले ही आपके मार्क्स 90 हैं या 120 हैं या 120 अबव हैं, कितने भी हैं। तो दोस्तों इसका रिजल्ट कब आएगा, मेन मुद्दा ये है। तो दोस्तों इसका रिजल्ट जो है वो मैं आपको बताऊंगा कब आएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें, अभी स्टेनोग्राफर की भर्ती कंप्लीट नहीं हुई है और स्टेनोग्राफर का एग्ज़ाम इससे पहले हुआ था। तो दोस्तों यूपीपीसीएल का मानना यह है कि वो पहले एक वैकेंसी पूरी कर लेगा कंप्लीट, उसके बाद वो नई वैकेंसी की प्रोसेस स्टार्ट करेगा। तो दोस्तों मेरे कई जानने वाले यूपीपीसीएल में काम करते हैं, तो उनसे मैंने कांटेक्ट करके इस बात के बारे में जानकारी ली कि एग्ज़ाम रिलेटेड कब इसका रिजल्ट डिक्लेयर होगा। तो दोस्तों जहाँ तक मैंने अपने सोर्सेज से नॉलेज इकट्ठी की है तो वो ये है कि यूपीपीसीएल स्टेनोग्राफर जो है वैकेंसी वो 10 दिसंबर के आसपास तक इसे कंप्लीट कर लिया जाएगा। और दोस्तों फिर उसके बाद ऑफिस असिस्टेंट ग्रेड 3 की जो प्रोसेस है वो आगे बढ़ाई जाएगी। तो दोस्तों यानी कि हम उम्मीद कर सकते हैं कि इसका जो रिजल्ट आएगा वो दिसंबर के दूसरे या तीसरे वीक में जाकर कहीं आएगा। तो दोस्तों ऐसे में आपको फिर टाइपिंग के लिए ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, क्योंकि जो सोर्सेज के मुताबिक जानकारी मिली है और रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद टाइपिंग के लिए आपको 25 से 30 दिन का टाइम मिलेगा। तो दोस्तों इतने कम टाइम में स्पीड प्राप्त करना टाइपिंग में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो दोस्तों आप टाइपिंग की तैयारी करते रहें और ये बिल्कुल ना सोचें कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा, आपका सिलेक्शन होगा। और दोस्तों इससे रिलेटेड जो भी ताज़ा अपडेट होगी वो हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। और ये चैनल मैंने ऑफिशियली यूपीपीसीएल ऑफिस असिस्टेंट ग्रेड 3 एग्ज़ाम के लिए बनाया। तो दोस्तों आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस एग्ज़ाम से जुड़ी हर अपडेट मैं आपको इस चैनल पर प्रोवाइड करूँगा। धन्यवाद।